हेलो गाइस, कैसे हो? और सब मौज में, हम भी मौज में। हम लोग फिर से खेल रहे हैं आरजी ट्रेन ट्रैक डेमो और मैंने फिर से बनाई है लॉन्गेस्ट ट्रेन इन आरजी ट्रेन ट्रैक डेमो। रात को 1 बज चुके हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। जल्दी से मैं सब्सक्राइबर 500 करवा दो। तो इस गेम का नया अपडेट भी आने वाला है, तो वो वीडियो भी वो बहुत जल्द आने वाली है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये सबसे पहले ट्रेन, ये आप देखो, मैं आपको दिखाता हूँ कितनी लंबी ट्रेन है ये। 113 वैगन्स इसमें मैंने ऐड किए हैं। 113 वैगन्स की पूरी ट्रेन है, मैंने बनाई है। बहुत मेहनत लगी है इस ट्रेन को बनाने में। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। और आप देखो, ये लॉन्गेस्ट ट्रेन मैंने बनाई है, बहुत लंबी ट्रेन है, बहुत मेहनत लगी है भई। रात को 1 बज चुके हैं। ये देखो, ये ख़त्म हो गई। तो ये अपनी ट्रेन है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी क्रॉसिंग बढ़िया से। चलो, तो आप क्रॉसिंग को एंजॉय करो और मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।